right at home. Honey, does it well. Keep me dancing till I'm dead. तो भी you know the difference between SFX and without SFX वीडियो, ठीक है, दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, तुम लोगों को देख लिया होगा। एक जो तुमको हुक करके रखती है और एक तुमको ऐसा म्यूजिक के साथ फ्लो करती है, चाहते हो उसको तुम स्किप कर दो। बट विद SFX तुम्हारा ब्रेन चाहता है कि वो चीज़ सुने, ठीक है, तुम्हारे कान को वो चीज़ सुनाई दे रही है, उसके साउंड सुनाई दे रही है, तो थोड़ा सा वो कैची बनाता है। तो आज वाली वीडियो में तुम लोगों में बताऊँगा कि हाउ टू इम्प्लीमेंट SFX इन योर वीडियो। तुम लोगों को मैं इसका एक पैन बना कर दे दूँगा, मैंने थोड़ा बहुत जुगाड़ करके थोड़े बहुत SFX मैंने डाउनलोड करे, तुम लोगों को वो मैं प्रोवाइड कर दूँगा। और तुम लोगों को कहाँ से मिल सकते हैं, उस वेबसाइट पर तुमको लिंक बता दूँगा मेरे को मिली तो, वरना यूट्यूब पे यू कैन गेट ऑल दीज इफेक्ट्स, लाइक ईजिली वहाँ पे सर्च कराना चाहिए तुम लोग। सो बिफोर द वीडियो आपने वीडियो को लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, मेरे को इंस्टाग्राम फॉलो कर दो। सो विदाउट मोर टाइम लेट्स गेट इनटू दिस वीडियो। सबसे पहले सब चीज़ स्टार्ट करने से पहले यू हैव टू नो तुम्हारा वीडियो वाइब क्या है। अगर तुम्हारा वीडियो वाइब थोड़ा चिल है तो तुमको सबसे पहले जो उसका बैकग्राउंड म्यूजिक होगा वो चिल उठाना पड़ेगा, ठीक है। अगर तुम्हारा बैकग्राउंड जो वीडियो वाइब है वो थोड़ा हॉरर है, तुमको बैकग्राउंड म्यूजिक हॉरर उठाना पड़ेगा, ठीक है। या सस्पेंस वाला है तो तुम्हें जो अपना बैकग्राउंड म्यूजिक है वो सस्पेंस वाला उठाना पड़ेगा, ठीक है। एंड सेकंड थिंग, हर SFX हर चीज़ के साथ काम नहीं करते, ठीक है। लाइक हर कोई पानी वाला SFX हमारा शॉर्ट के साथ काम नहीं करेगा, एंड हर कोई आग वाला जो SFX है वो तुम्हारा जो शॉर्ट है फायर वाला उसके साथ काम नहीं करेगा। तो तुम्हारा रिसर्च करना पड़ेगा, थोड़ी चीज़ें देखनी पड़ेगी, एंड उसके बाद वो SFX ढंग से लगाना पड़ेगा। अगर तुम बाहर कार के सराउंडिंग में हो तो अपने कार वाला साउंड लगा सकते हो, ठीक है, उसको बैकग्राउंड म्यूजिक में डाल के हल्का एंड उसका लेवल कम करके तुम वो चीज़ लगा सकते हो। तो सबसे पहले ये चीज़ के यू नो योर वाइब, ठीक है, वीडियो का वाइब क्या है। एंड उसके बाद हर SFX हर लाइक शॉर्ट के साथ काम नहीं करते। आई एम टॉकिंग अबाउट शॉर्ट्स इन द मीनिंग ऑफ लाइक वीडियो शॉर्ट मीनिंग ऑफ शॉर्ट्स। जाने से पहले हमको अपने जो शॉट्स है वो चाहिए रहेंगे, तो लेट्स शूट द शॉट टॉमस फनी, ओके, तो बट लेट्स शूट द शॉट। Lord, let this moment last for another year. Though today has ended, the night's still young, I'd say. By the way, fuck the shorts, cause मेरे पास काफ़ी सारी वीडियोस पड़ी है जिसमें मैं काफ़ी अच्छी तरीके से एडिट करके SFX डाल सकता हूँ। सो सॉरी। अभी आई ओपन माई प्रीमियर प्रो, तो यहाँ पे एक क्लिप है पूरा का पूरा मैंने रिकॉर्ड करके एडिट करके रख रखा है। अभी इसमें अपने को इसका साउंड डिज़ाइनिंग करना है, राइट। तो अभी स्टार्टिंग में इसका अलार्म बजता है, राइट। तो अभी अलार्म जब बजता है तो अपन को उसका SFX चाहिए, तो मैं सीधा क्रोम पे जाऊँगा एंड यूट्यूब पे सर्च करूँगा एप्पल अलार्म साउंड, तो वहाँ पे आ जाएगा। मैं इसको लूँगा, इंपोर्ट करूँगा अपने प्रीमियर प्रो में, एंड इसको मैंने यहाँ से कट करके इसको स्टार्टिंग में यहाँ पे प्लेस कर दिया, ओके। देन यहाँ पे जब प्ले होगा तो अभी अलार्म बजने लग गया अपना, और जहाँ तक ये क्लिप है वहाँ तक मैं इसको रखूँगा एंड इसको यहाँ पे कट लगा दूँगा। तो लास्ट में फेड आउट अपने आप हो जाता है, तो मेरे को इसको फेड आउट करने का ज़रूरत नहीं है लास्ट में। तो अभी क्या है, मैं टैप ओपन करता हूँ तो मेरे को पानी का आवाज़ चाहिए, तो मेरे पास एनवाटो एलिमेंट्स का सब्सक्रिप्शन है, तो वहाँ से जाके मैं जो SFX है वो डाउनलोड कर लूँगा। और काफ़ी सारी फ्री वेबसाइट है, मैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दूँगा, जाके तुम वहाँ से चेकआउट कर सकते हो, तो मिल जाता है। तो मैंने मोस्टली सारी चीज़ें एनवाटो से ही लाइक यहाँ पे डाली है। तो यहाँ पे मैं वाटर वाला जो है वो लाइक डालूंगा, ऊपर सर्च करूँगा, एंड यहाँ पे मेरे को ये SFX मिल गया वाटर का, ठीक है। तो मैं इसको लूँगा एंड यहाँ पे जब मेरी क्लिप स्टार्ट होती है, ठीक है, यहाँ पे एंड मैं इसको प्लेस कर दूँगा। एंड जो SFX है ये स्टार्टिंग में इसको फेड आउट करने की ज़रूरत नहीं है। इसका ऐसा सीन है कि स्टार्टिंग से थोड़ा ये फेड आउट है, ठीक है, तो मेरे को उसको लास्ट में फेड आउट करने की ज़रूरत है। जब हमारा क्लिप ख़त्म होता है यहाँ पे, तो मैं लास्ट वाला जो है हटा दूँगा, एंड यहाँ पे एक बार प्ले करूँगा मैं, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं एक की फ्रेम लगा के इसको अपने लास्ट में ले जाऊँगा, एंड लास्ट में इसका जो लेवल है वो कम कर दूंगा। तो हमारे जो सॉन्ग है, मतलब सॉरी साउंड है, तो ये फेड आउट होनी चालू हो जाएगी, ठीक है। अभी क्या है, अभी ये मैं पूजा कर रहा था, तो पूजा में बैठा था, तो एक बैल का जो साउंड है, मैं बैल बजा रहा हूँ, मेरे हाथ में बैल है, तो एक बैल का साउंड है, मेरे को वो चाहिए। तो मैं एनवाटो में आऊँगा एंड यहाँ पे हैंड बैल सर्च करूँ, फिर बैल सर्च करूँगा खाली, तो यहाँ पे लाइक काफ़ी सारी जो बैल का SFX है वो आ जाएगा। मैं सिंपल जाऊँगा एंड वहाँ से डाउनलोड करके वहाँ पे प्लेस कर दूँगा। आप चाहो तो एनवाटो का सब्सक्रिप्शन खरीद सकते हो, काइंड ऑफ वर्थ इट है और काइंड ऑफ वर्थ इट नहीं है, तो आप लोग देख लेना। कोई भी भाई वीडियो स्पॉन्सर नहीं है ऑब्वियस,
ठीक है, वरना सारी चीज़ें तुमको लोकल लाइक साइट से मिल जाएंगी, वहाँ फ्री मिल जाते हैं तुमको। तो यहाँ पे मैंने अपने बैल का SFX लगाया एंड जहाँ तक क्लिप थी वहाँ तक रखा एंड लास्ट का पार्ट फेड आउट कर दिया। सेम अपना बाकी के साथ। तो बाकी का क्या है कि मैं अपने PC ऑन करता हूँ एंड उसके बाद मैं चेयर पे बैठता हूँ, इन दोनों का SFX और लास्ट में अपने कीबोर्ड चलाता हूँ। तो इसका FX, ये 3 चीज़ का SFX मैं लास्ट में लगा दूंगा अपना एंड कुछ इस तरह से साउंड करता है ये। Got the feeling in your bones, make you feel right at home. Honey, does it well, keep me dancing till I'm dead. तो अभी आई हैव दिस साउंड, ठीक है, ये वाला, ये बेसिकली ऐसा ट्रांजेक्शन साउंड है। तो ये मैं यहाँ लूँगा एक, ठीक है, एंड इसके बाद मैं यहाँ लगाऊंगा, ठीक, एंड एक साउंड लगाऊंगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे। ठीक है, अभी ये मेरे पास ये म्यूज़िक है। तो मैं ये यहाँ से लूँगा मैं इसको, इसको करा डिलीट। तो अभी क्या, इसको यहाँ से लेंगे और इसको मैं पूरा ऐसे कर, Got the feeling, एक सेकेंड, got the feeling in your bones, make you feel right at home. Honey, does it well, keep me dancing till I'm dead. अभी तुम देख रहे हो। अभी इसके ऊपर एक वाइब लाने के लिए मैं क्या करूँगा, मेरे पास एक एडजस्टमेंट लेयर बनाऊँगा, न्यू एडजस्टमेंट लेयर, इसको लूँगा, इसको यहाँ रखूँगा, इसको यहाँ पे बढ़ाऊँगा एंड एक यहाँ से इफेक्ट्स में ना क्रॉप सर्च करूँगा एंड क्रॉप यहाँ डालूँगा एंड लेफ्ट को 10 एंड राइट को 10 एंड सी। Got the feeling in your bones, make you feel right at home. Honey, does it well, keep me dancing till I'm dead. भाई तुम देख रहे हो मतलब कितना ज़्यादा डिफरेंस लगता है ये पूरा करने के बाद। तो ये पूरा रेडी हो चुके अपने इतने वीडियोस को रेंडर कर देंगे, एक्सपोर्ट मीडिया एंड द शिट। सो दैट्स इट फॉर द टुडेज वीडियो। होप तुम लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और नीचे कमेंट करके मेरे को बता सकते हो तुम लोग कि तुमको और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए या फिर तुम लोगों को इस वीडियो में क्या गंदा लगा, फिर क्या सही लगा, ठीक है, मेरे को कमेंट करके बता दो। एंड मेरे को जाकर तुम लोग इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कुछ चीज़ें कुछ SFX का लिंक मैं तुमको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करता हूँ, जो कि पर्सनली मैं यूज़ करता हूँ या फिर मैंने डाउनलोड वगैरह करेगा जुगाड़ करके, ठीक है। तो या सी यू इसको दैट आई एम राइट।